हमलेक्म स्टूडेंट्स वर्ष यूनिवर्सिटी में खुश आमदीद आप देख रहे हैं वीडियो यू खानपुर चैनल और कल से हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है वर्ष यूनिवर्सिटी में होने वाले फॉल 2024 एडमिशन के हवाले से कि कौन कौन से प्रोग्राम हैं और उनकी क्या एलिजिबिलिटी है इससे पहले मैं आपके साथ दो वीडियो शेयर कर चुका हूँ जिसमें मैंने आपको बी एस फोर ईयर और ए डी पी टू ईयर प्रोग्राम की तफसील सड की है आप वो देख सकते हैं और इससे मुतल अगर आपने कोई मालूम लेनी हो तो फिर आप मुझसे वह पूछ सकते हैं इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप नंबर के ऊपर डिटेल फ्राहम कर दी जाएंगी बी एस फोर ईयर के हवाले से और बी एस टू ए डी पी टू ईर के हवाले से आज की जो वीडियो है वो है हमारी बी एस फिफ्थ सेमेस्टर जो एंट्री रूट ऑप्शन के जरिए दाखिला होता है वो भी ओपन है और उसमें आपने किस तरह एडमिशन लेना है एलिजिबिलिटी क्या होगी एडमिशन की तो आप उसके साथ वो सारी बातें हम शेयर कर लेते हैं इस वीडियो में एक चीज़ जो बार बार आएगी वो होगी कोर्स एग्जामेशन का वर्ड तो सबसे पहले मैं आपको कोर्स एग्जामेशन का बता देता हूँ कि कोर्स एग्जामेशन होती क्या है कोर्स एग्जामेशन का मतलब है कि आपने जो एडमिशन्स लेना है ग्रेजुएशन की बेस के ऊपर आपने ग्रेजुएशन की हो या आपने किया हो बी एस फोर ईयर किया हो या आपने बी एस सी की हो कुछ भी किया हो उसकी बेस के ऊपर आपकी होगी पोस्ट एग्जैम्शन एग्जैम्शन का मतलब है कि आप के आ, आपको जो कुछ सब्जेक्ट्स हैं वो एग्ज़ैम्ड होंगे यानी पढ़ने नहीं पड़ेंगे जैसे कि कोई भी डिग्री है बी एस फोर ईयर की तो फॉर सपोज मैं आपके सामने एक बी एस इंग्लिश रख देता हूँ बी एस की हमने यहाँ पर देखी है स्कीम ऑफ स्टडी तो बी एस इंग्लिश की स्कीम ऑफ स्टडी देख लेते हैं और अगर कोई कोर्स एग्जामिशन यानी पाँचवें सेमेस्टर में आता है और उसने बी ए किया हुआ है बी एस सी की है ए या ए किया हुआ है या बी एस फोर ईयर किया हुआ है तो फिर उस जो ग्रेजुएशन की डिग्री है फोर्टी नये एजुकेशन उसकी बेस के ऊपर उसके बहुत सारे जो सब्जेक्ट्स हैं वो एग्जैम्ट हो जाते हैं एग्जाम का मतलब है कि वो स्कीम ऑफ स्टडी में से उसको वो ऑलरेडी स्टडीड लिखा जाता है कि पहले से ही पढ़े हुए हैं तो जो बाकी बचते हैं वो चाहे चौथे सेमेस्टर के हों पाँचवें के हों छठे के हों सातवें के हों तो वो फिर सब्जेक्ट्स को आगे वी में पढ़ने पड़ते हैं और इस तरह वो अपनी डिग्री कम्प्लीट कर लेता है यानी कि टोटल अगर एक सौ क्रेडिट आवर्स हैं तो उसमें से 50 या 40 या 45 एग्जाम हो जाते हैं और बाकी उसके 50-55 आपको पढ़ने पड़ते हैं फॉर एग्जांपल और इस तरह आप चार या पाँच सेमेस्टर में जितनी एग्जामेशन होती है फिर वो क्लियर हो जाता है कि आपके बाकी क्रेडिट आवर्स कितने बचते हैं फिर आप वो वी में कंप्लीट करते हैं और इस तरह आपको चार साल की चार साल जो डिग्री होती है वो मिल जाती है बजाय चार साल लगाने के आप यहाँ पे दो साल या ढाई साल यानी कि चार या पाँच सेमेस्टर लगाते हैं और आपको पाँच चार साल की डिग्री मिल जाती है तो ये तो एग्जामेशन है और अब आ जाएँ तफसीलत की तरफ के कौन कौन से प्रोग्राम हो रहे हैं तो सबसे पहले हम शुरू कर लेते हैं आर्ट्स प्रोग्राम आर्ट्स प्रोग्रामों में बी एस इंग्लिश है बी एस इकनॉमिक बी एस साइकलॉजी बी एस सोशलॉजी और मैथ कम्युनिकेशन अब आ जाएँ बी एसट सबका है ना डिग्री का एडमिशन के लिए वो ये है कि आपकी जो इंटर की डिग्री है उसमें 45 परसेंट से नंबर आपके कम नहीं होने चाहिए अगर यहाँ पे 44 परसेंट ने तो वो वो फिर जो है ना वो थर्ड डिवीजन में चला जाता है और वो फिर आगे नहीं जा सकता एडमिशन के लिए और इसके बाद आ जाए ग्रेजुएशन ग्रेजुएशन में भी यानी कि ए डी है ए डी एस है बी ए है बी एस सी है उसमें जो नंबर्स हैं वो आपके वो 45 परसेंट से लेस नहीं होने चाहिए अगर यहाँ पे ठीक हैं आपके एंटर के नंबर लेकिन यहाँ पे अगर को, कोई नंबर कम है 45 परसेंट से कम है तो आप पाँचवें सेमेस्टर के लिए अप्लाई नहीं कर सकते और आप आ जाएँ आपने आपने कोई भी डिग्री की हो ग्रेजुएशन में तो आप जो इंट्री रूट है ऑप्शन है यानी पांचवा सेमेस्टर उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और फिर उसके बाद जो आ, आपको अप्लाई करने के बाद ही आपको पता चलता है कि मज़ीद कितने क्रेडिट टावर्स आपके बाकी बचेंगे जो आपने वी में कंप्लीट करने होंगे दाखिला फ़ीस जैसे लिखा है वो बारह हज़ार है इसमें से ऐसे होता है कि पाँच सौ रुपये के साथ आप अप्लाई कर देते हैं और देन आपकी जो कोर्स एग्जामेशन आपको बताई जाती है ई के जरिए और फिर जो है वो रिमेनिंग दाखिला फ़ीस आप जमा करवाते हैं जो ग्यारह या चार के करीब होगी तो हाँ, राउंड अबाउट आपके बारह हज़ार रुपये दाखिला फ़ीस के ऊपर लग जाते हैं बाकी जो इसकी टोटल फीस बनेगी वो बनेगी जो आपके रिमेनिंग क्रेडिट हावर्स होंगे उसकी बेस के ऊपर वैसे जो रूटीन की फ़ीस है वो अठारह हज़ार रुपये सेमेस्टर होती है तो इस तरीके से आपके रिमेनिंग क्रेडिट हावर्स के ऊपर डिपेंड करेगी आपकी फ़ीस तो ये सभी तरीक़ाकार सभी प्रोग्रामों के लिए एक जैसा ही है और ये तो थे बी एस आ, फिफ्थ सेमेस्टर जो आर्ट्स के प्रोग्राम है आप ज़रा आगे चलते हैं और दूसरा प्रोग्राम ओपन करते हैं कि आ, हमारे जो सी एस के प्रोग्राम है कंप्यूटर साइंस में है वो कौन कौन से होते हैं अगर आप कंप्यूटर साइंस में आना चाहते हैं इंटर में आपके पचास परसेंट नंबर होने चाहिए चाहे सी एस में आए सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आए या बी एस आई टी में आए याद रखें बाकी सभी प्रोग्राम जो आगे भी आएंगे पीछे मैंने आपको आर्ट्स के बताए वो पैंतालीस परसेंट थे लेकिन अगर आप कंप्यूटर की फील्ड में आना चाहते हैं तो इंटर में फिफ टी परसेंट नंबर होने चाहिए अगर इससे कम नंबर हैं उनचास परसेंट हैं तो आप बी एस सी एस बी एस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और बी एस आई टी में नहीं जा सकते सेम एज़ ग्रेजुएशन में आपके नंबर हर हाल में फोटी फाइव परसेंट से होने चाहिए अगर इससे कम है तो फिर आप एग्जामेशन के लिए अप्लाई नहीं करेंगे आपकी चार साल डिग्री हो गई बाकी सेम एज़ जो एडमिशन फीस है वो सेम एज़ इसी तरह लगेगी जैसे यहाँ पे लिखी हुई है और इसकी जो पर सेमेस्टर फीस होगी वो हज़ार रुपये होगी चूँकि यहाँ पे, हो पे एग्ज़ैम्शन होगी तो एग्जाम्शन के बाद अप्लाई करने के बाद ही आपको पर आपके जो बाकी सेमेस्टर्स हैं वो क्लियर होते हैं तो इस तरीके से पर जो क्लियर हो गया आपके सेमेस्टर वाजे होंगे आपके सामने सेमेस्टर की तदाद तो फिर आप अपनी फ़ीस कैलकुलेट कर सकते हैं और वैसे जो सेमेस्टर फीस है वो अठारह हज़ार रुपये है तो ये तो थी कंप्यूटर साइंस की फील्ड सी एस की फील्ड अब आ जाए नेक्स्ट साइंस प्रोग्रामों में जो हैं वो बी एस जोलॉजी बी एस बायो टेक्नोलॉजी बी एस बायो इन्फॉर्मेटिक और बी एस मैथ तो यहाँ पे देखें तो मैंने स्टार आ, डबल स्टार यहाँ पर लगाए हुए हैं तीनों प्रोग्रामों के साथ जो मैथ के साथ नहीं है अब आ आजें जोलॉजी के लिए एडमिशन जो बेस है वो आपकी एफएससी प्री मेडिकल है एफएससी प्री मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी और जोलॉजी दोनों के लिए बायो इन्फॉर्मेटिक में अगर आना जा, आप जाना चाहते हैं तो फिर प्री मेडिकल हो प्री इंजीनियरिंग हो आई सी एस हो आप प्री बी एस बायोफॉर्मेटिक में आ सकते हैं लेकिन ये तीनों प्रोग्राम मेरिट बेस हैं अप्लाई होगा मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा देन आपका एडमिशन होगा दाखिला फीस जमा कराने के ऊपर मिनिमम नंबर जो है वो अप्लाई करने के लिए फोर्टी फाइव परसेंट है जितने नंबर ज़्यादा होंगे आपके उतना ही आपके लिए मेरिट में नाम आना आपके लिए इजी हो जाएगा ग्रेजुएशन कोई भी डिग्री हो मिनिमम जो मार्क्स हैं वो पैंतालीस परसेंट से कम नहीं होने चाहिए और जितने ज़्यादा होंगे याद रखें कि जो मेरिट में ये वाले नंबर हैं कैलकुलेट नहीं होते आपके ग्रेजुएशन के मेरिट में जो नंबर कैलकुलेट होने हैं वो आपके इंटर के और मैट्रिक के कैलकुलेट होने हैं और उसकी बेस के ऊपर आपका एडमिशन होता है अब सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में कोई भी हो लेकिन अगर आप इसी फील्ड में जाना चाहते हैं तो अगर आपके ग्रेजुएशन में जोलॉजी वगैरह है जोलॉजी बॉटनी और केमिस्ट्री वगैरह तो फिर आपके लिए जो आगे का सफर है वी में वो कम हो जाएगा यहाँ पे भी जो दाखिला फ़ीस है सेम है उसी तरह ही है आ, जो आपकी यानी अप्लाई होगा आपका पहले और फिर उसके बाद मेरिट लिस्ट लगने के बाद फिर इसमें से जो रिमेनिंग दाखिला फ़ीस है वो जमा कराते हैं बाकी जैसी बातें मैं टोटल फीस और आ, नंबर ऑफ़ इंस्टॉलमेंट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो सेम एज बाकीयों की तरह भी हैं और आप को अप्लाई करने के बाद क्लियर होगा कि कितने आपके सेमेस्टर बाकी बचेंगे और फिर आपके जो टोटल फीस का आपको आइडिया हो जाएगा अच्छा वैसे हर सेमेस्टर में पाँच इंस्टॉलमेंट हो सकती हैं और जो सेमेस्टर फ़ीस आपकी आएगी यानी अठारह हज़ार उसको आप फिर पांच किस्तों में जमा करवा सकते हैं ये तो थी फैकल्टी ऑफ साइंस और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो मेरिट बनता है यहाँ पे वो किस तरह कैलकुलेट होना है मेरिट के लिए आपके जो मैट्रिक के नंबर हैं वो चालीस परसेंट ऐड होंगे इंटर के सिक्सटी परसेंट और यहाँ पे जो नंबर बनेंगे वो होंगे यहाँ पे लैब्स होती हैं इन तीनों प्रोग्राम्स में बी बायोटेक्नोलॉजी बायोटेक्नोलॉजीफार्मेटिक्स लैब में जो कैपेसिटी होती है उस हिसाब से मेरिट बनता है फ़र्ज करें कोई बंदा कोई स्टूडेंट्स अप्लाई करता है मुल्तान के लैब सेलेक्ट करता है तो मुल्तान में अगर 200 स्टूडेंट की कैपेसिटी है लैब में जो लैब प्रोवाइड करनी है तो वहाँ पे जो पहल मेरिट बनेंगे वो पहले 200 स्टूडेंट्स को एडमिशन मिल जाता है तो इसी तरह आपकी जो मेरिट है वो हर सिटी में स्टूडेंट की कैपेसिटी के ऊपर है जो लैब में यूनिवर्सिटी ने करवानी है और इसमें जो लैब्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं लैब आपने हर हाल में लाजमी कंप्लीट करनी होती हैं और उसमें जितने भी सेशन सेशन हैं प्रैक्टिकल्स हैं वो लाजमी करेंगे वो नहीं करेंगे तो फिर आपका वो सब्जेक्ट पास नहीं होता ये तो थी फैकल्टी ऑफ साइंस साइंस के चार प्रोग्राम अब आ जाए नेक्स्ट अगर आप एजुकेशन की फील्ड में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे बीएड एड चार साल है और बी एड ऑनर्स जिससे एलिमेंट्री कहते हैं उसमें भी आप पाँचवें सेमेस्टर के लिए अप्लाई कर सकते हैं जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो इंटर में 45 परसेंट होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में भी कम अज़ कम पैंतालीस परसेंट तो आगे इसके बाद एग्जामेशन होगी आपकी अप्लाई करने के बाद और फिर आपको टोटल आइडिया हो जाता है कि कितने सेमेस्टर आपने पढ़ने हैं दाखिला फ़ीस सेम एज़ बाकी प्रोग्रामों की तरह बारह हज़ार रुपये लगेंगे आपके टोटल अप्लाई के बाद और दाखिला फ़ीस के ऊपर और टोटल जो फीस है वो आपकी एग्जामेशन के बाद आपको पता चलेगी क्योंकि अठारह हज़ार है अगर आपके पाँच लगते हैं तो फिर उस आप उसी हिसाब से कैलकुलेट करेंगे और जो इंस्टॉलमेंट है वो आपकी पाँच पाँच बनेगी अठारह हजार की यानी टोटल अट्ठाईस सौ पाँच रुपए होते हैं एक महीने के तो फिर इसी हिसाब से आपकी फीस बन जाती है अठारह हज़ार राउंड अबाउट फीस बनती है जो आपने पे करनी होती है अब आ जाए जरा अगले रेस्क प्रोग्राम के ऊपर कि हमारा अगला प्रोग्राम है आखिरी मैनेजमेंट प्रोग्राम और मैनेजमेंट प्रोग्राम में अगर आप आना चाहते हैं तो बी एस बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है बी एस बी बी आई टी है और बी एस इन कॉमर्स है जो आ, आप का इक्वल होगा एम कॉम के और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है ये चार प्रोग्राम है मैनेजमेंट की फैकल्टी में इसमें आप आना चाहते हैं तो सेम एज इंटरमीडिएट की डिग्री कोई भी हो आपकी डी कॉम हो आई सी एस हो प्री मेडिकल हो इंजीनियरिंग हो आपका तीन सारा डिप्लोमा हो तो आपके उसमें नंबर पैंतालीस परसेंट होने चाहिए और ग्रेजुएशन अगर आपने की हुई है बीए है सिंपल आपका किसी साइंस प्रोग्राम में है किसी और डिग्री में है आई कॉम बी कॉम किया हुआ है तो उसमें भी आपके नंबर पैंतालीस परसेंट होने चाहिए और अगली जो कैटेगरी है वो है कि सब्जेक्ट कौन कौन से होंगे आपके ग्रेजुएशन में इसकी बेस के ऊपर आपने एग्जामेशन लेनी है तो वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता रेलिवेंट डिग्री यानी कि अगर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड आपकी ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है तो फिर आपका नेक्स्ट जो ड्यूरेशन है वो कम हो जाता है ठीक है तो फीस सेम है बारह हज़ार यानि इसी में से पाँच सौ पहले जाएगा आपका एप्लीकेशन के साथ और बग़ैर अप्लाई किए हुए और बग़ैर जो प्रोसेसिंग फ़ीस है पे किए हुए आपको एक कभी आइडिया नहीं होगा कि आपके जो कितने क्रेडिट टावर्स बाकी बचेंगे ठीक है तो जो इंस्टॉलमेंट होंगी हर सेमेस्टर में वो पाँच पाँच होंगी अट्ठाई सौ पाँच रुपये की और अठारह हज़ार रुपये सेमेस्टर फ़ीस होती है अब आज एग्जामेशन के ऊपर ये मैं आपको पहले क्लियर कर चुका हूँ कि आपकी किसी भी प्रोग्राम में एग्जामेशन है ये आपको अप्लाई आप पहले करेंगे पाँच सौ रुपये फ़ीस पे करेंगे फिर आपको बताया जाएगा कि पिछली जो डिग्री है आपकी ग्रेजुएशन की या आपने कोई बी प्रोग्राम किया हुआ है उसके बेस के ऊपर अब नेक्स्ट जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं कितने सब्जेक्ट आपके माइनस कर रहे हैं एग्जाम कर रहे हैं और कितने आपको पढ़ने पड़ेंगे तो इसलिए अगर आप चाहते हैं किसी भी डिग्री में अप्लाई करना चाहे वो साइंस प्रोग्राम हो साइंस हो या आपका कोई और हो चाहे आप मैथ करना चाहते हैं सी में आना चाहते हैं या आप आर्ट्स करना चाहते हैं तो फिर फौरी तौर पर अप्लाई करेंगे और प्रोसेसिंग फीस पे करेंगे और फिर उसके बाद आपको आ, दो से तीन हफ्तों के अंदर अंदर पता चल जाएगा कि एग्जामेशन कितनी मिलती है कितने सब्जेक्ट आपके कम किए जाते हैं और कितने आपको मजीद पढ़ने पड़ेंगे तो इसके लिए अब आप जो दाखिले के लिए दाखिले को आपने कैसे करवाना है यहाँ पर आपको नंबर नज़र आ रहा है ये हमारा नंबर है आप नोट कर लीजिएगा हर वीडियो के अंदर भी मिला जाता है हमारा अपना कैंपस है और आप हमें रबता कर सकते हैं मालूम के लिए तो इसमें जो भी आपके लिए हो सकता है इंशाल्लाह करेंगे वर्ष यूनिवर्सिटी ऑल ओवर पाकिस्तान काम करती है इसलिए यहाँ पर सिटी का कोई मैटर नहीं है आप पाकिस्तान से किसी भी सिटी से हैं आप हमारे ज़रिए दाखिला भिजवा सकते हैं और हम इंशाल्लाह आपको साथ गाइड भी करते रहेंगे अब आ जाएँ डॉक्यूमेंट्स के ऊपर डॉक्यूमेंट्स जो आपको रिक्वायर्ड होंगे डॉक्यूमेंट्स आपको सबसे पहले तो रिक्वायर होगा आपका जो डॉक्यूमेंट्स जो रिक्वायर्ड हैं वो होंगे आपके मैट्रिक का कार्ड आपके पास होना चाहिए इंटर का होना चाहिए और इसके बाद ग्रेजुएशन में आपने जो भी किया हुआ है बीए बीएससी हो एडीपी हो एडीएस हो बी एस फोर ईयर हो वो आपके पास होना चाहिए यानी तीन रिजल्ट कार्ड होंगे आपके पास और उसके बाद आई कार्ड या बेफाम आप जब आप इस लेवल पे आ जाते हैं तो आपका आईडी कार्ड लाजमी बन चुका होता है आईडी कार्ड आप हमें सेंड करेंगे दोनों साइड से पासपोर्ट साइज़ फोसो आप फोटो ईमेल आपका पर्सनल होना चाहिए फ़ोन नंबर आपका परमानेंट होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि मोबाइल गुम हो तो साथ में आपका नंबर भी और आपका ई भी ग़ायब हो जाए तो आप इस नंबर के ऊपर अपने डॉक्यूमेंट्स हमें भेज सकते हैं इन एडमिशन भी करवा देंगे और जब तक डिग्री आपकी कम्प्लीट नहीं होगी हमारा जो स्टाफ है वो आपको गाइड करता रहेगा तो ये तो थी आज की वीडियो बी एस फोर ईयर प्रोग्राम के हवाले से जो आप पाँचवें सेमेस्टर में दाखिला लेते हैं इंट्री रूट के ऑप्शन से और इस तरीके से आप हमारे ज़रिए दाखिला भी बुझा सकते हैं गाइडलाइन भी ले सकते हैं और इन शाह बहुत सारे स्टूडेंट्स आपको मिलेंगे जो हमारे ज़रिए एडमिशन करवा के पूरे पाकिस्तान से अपना अपना स्टडी कंटिन्यू कर रहे हैं और हमारी जो सर्विसेज हैं लोगों को स्टूडेंट्स को फैसिलिटेट uh, करने की उससे फायदा उठा रहे हैं तो इन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा और जाते जाते ऐसे स्टूडेंट्स जो एडमिशन लेने का सोच रहे हैं वो एक तो हमारा नंबर जो है वो अपने पास सेव कर लें और दूसरा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि मज़ीद जब उनको मालूम चाहिए हों तो वो फ़ौर उनके पास एक नंबर भी हो चैनल भी हो यहाँ से आके ले सकते हैं और जाते जाते एक और चीज़ हमारा जो WhatsApp चैनल है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और उसके ऊपर आम जो भी एक्टिविटीज़ होती है जो भी मालूम होती हैं वो यहाँ पर शेयर कर देते हैं तो आप लिंक यहाँ पर है इसको ज्वाइन कर लीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफि